हेलो एवरीवन, वेलकम टू न्यू ब्लॉग। तो मैं अपने सिस्टर के साथ गया था उनके पार्लर का सामान लाने के लिए। तो उन्होंने बहुत सारा सामान ख़रीदा था यहाँ से। ये एक बहुत बड़ा शोरूम था जहाँ पे नेल एक्सटेंशन और नेल आर्ट का सामान मिलता है। तो उन्होंने बहुत सारा सामान परचेज़ किया यहाँ से। फिर हम लोगों को भूख लगी तो हम लोगों ने खाया झाल मोहरी, जो कि बहुत ज़्यादा सच में स्पाइसी बहुत थे ये। फिर इसके बाद हम लोगों ने खाया गुलाब जामुन, जो कि वहाँ पे मिल रहे थे। फिर गुलाब जामुन खाने के बाद मैंने बेर खाए, जो बेर हम स्कूल टाइम में खाते थे ये वाले। और फिर हम पहुंच गए अपने घर पे। फिर हम लोगों ने क्या लंच, इसमें पालक थी, चपाती थी, लस्सी थी और मेरे लिए समोसे मंगवाए गए। होप सो आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। बाय बाय, राधे राधे।